अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे। इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे अपना ये छोटा सा प्यारा सा गोट फार्म। ठीक है, ये गोट फार्म हमने बनाया हुआ है अपने फार्म हाउस के अंदर ही। हमने ये इस तरह बांसों की मदद से बाहर बाड़ बनाई है, ठीक है। और उसके बाद हमने इसके अंदर ये छोड़ी हुई हैं 16 बकरियां। ये 16 बकरियां हमने जो ख़रीदी हैं ये प्रेग्नेंट हैं। तो प्रेग्नेंट बकरियां हम लाए थे और ये जो एक मेल बैठा हुआ है इनके साथ, ठीक है, ये इन सब का किंग है। तो 16 बकरियों के साथ हमने इसको छोड़ा हुआ है। और ये जो बकरियां हैं बाकी सारी 16, इनमें से 10 बकरियां प्रेग्नेंट हैं और जो बाकी की 6 बकरियां हैं वो उनको अभी उनमें से शायद कुछ प्रेग्नेंट हो, अभी कुछ कंफर्म नहीं है, वो कुछ महीने के बाद पता चलेगा, क्योंकि अभी हमें 1 हफ़्ता हुआ है इनको परचेज़ किए हुए। तो ये एक बहुत अच्छा बिज़नेस है। हमने लो इन्वेस्टमेंट से तकरीबन 5 लाख की इन्वेस्टमेंट से हमने ये बकरियां परचेज़ की हैं। तो 5 लाख की इन्वेस्टमेंट मुनासिब है इस बिज़नेस के लिए। हमने फार्म पे ज़्यादा ख़र्चा नहीं किया, लेकिन हमने बकरियों की क्वालिटी जो है वो अच्छी परचेज़ की है। देखें, आप देख रहे हैं हमारी एक एक बकरी को हम जूम करके दिखा रहे हैं कि ये कितनी माशाल्लाह सेहतमंद और क्वालिटी वाइज अच्छी बकरियां हैं। ये हमें इनसे प्रोडक्शन लेनी है आगे। तो ज़ाहिरी बात है, अगर ये हमारा मेन यूनिट जो है ये अच्छा होगा तो प्रोडक्शन भी अच्छी होगी आगे इनकी। तो इनका चारा वगैरह जो है वो हमारे पास जो रकबा है फसल उठाने के बाद, आजकल तिल की फसल उठाई हुई है हमने, तो हम इसको उसके अंदर छोड़ देते हैं। तो उस रकबे में ये चर फिर के अपना अच्छा खासा चारा खा लेती हैं। अभी तो हमें इनके चारे की एक्सपेंडिचर कोई नहीं पड़ रहे, ठीक है। जैसे गंदम काश्त होगी तो उसके बाद हम सोचेंगे कि हम इनको क्या देंगे। फ़िलहाल ये फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पे चर के फिर के अपना पेट अच्छी तरह भर लेती हैं। आप देख सकते हैं ये सुकून से अब बैठी हुई हैं खा पी के। अब आप देखें, एक बकरी अगर 2 बच्चे भी देती है या 3 भी देती है, तो अब ये देखें 10 बकरियां और 6 महीने के बाद आप देखें कितने बच्चे हो जाएंगे। तो इस हवाले से ये बिज़नेस बहुत अच्छा है। तो हमारे पास जगह थी तो हमने उसको यूटिलाइज़ किया और इंशाल्लाह हम मैक्सिमम प्रॉफिट रीच करेंगे। मैं आपको प्रॉफिट की डिटेल वीडियो भी बाद में दिखा दूंगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपके पास बकरियां हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।